दोस्तों, आज हम बात करेंगे ग्रिलिंगटेक्स कफ सिरप के बारे में। जिन लोगों को भी खांसी का बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम है और हर टाइप का सिरप आपने यूज़ किया है और कुछ भी उसका जो है रिज़ल्ट नहीं मिला है, तो दोस्तों उसके लिए बहुत ही अच्छा एक और वेल नोन प्रोडक्ट है ग्रिलिंगटेक्स सिरप। और ये एसटीपी फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड का प्रोडक्ट है दोस्तों। तो दोस्तों, जिन भी लोगों को ड्राई कफ से रिलेटेड और रनिंग नोज़ वगैरह उसका बहुत ही ज़्यादा जो है प्रॉब्लम है और हर टाइप की सिरप यूज़ की है, तो फाइनली सिरप उनके लिए दोस्तों एक बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट ग्रिलिंगटेक्स सिरप करके मार्केट में अवेलेबल है। और दोस्तों, इसमें जो मेनली है 4 कंटेंट अवेलेबल होते हैं: डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन, क्लोरफेनेरमाइन मेलेट, गुइफेनेसिन और अमोनियम क्लोराइड। ये चारों का कॉम्बिनेशन दोस्तों बहुत ही इफ़ेक्टिव है, जो कि एक एंटी टिश्यू और ड्राई कप में इसका बहुत इफ़ेक्ट है। दोस्तों, इसकी जो है 100 ml की मार्केट में रिटेल एमआरपी है, वो दोस्तों है 104 ₹104 इसकी जो मार्केट में रिटेल एमआरपी है। और ये दोस्तों अबव 2 ईयर चिल्ड्रंस को दी जाती है ऑन द प्रिस्क्रिप्शन। और अडल्ट के लिए दोस्तों इसका जो डोज़ है वो 5 ml दोस्तों इसका डोज़ है, जो आपको दिन में 3 टाइम इसको जो 5 ml लेना है। मिनिमम दोस्तों इसको जो है 3 दिन में आपको इसका जो रिज़ल्ट मिल जाता है, तो बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है और अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं।